केले के छिलकों को फेंकने के बजाय इनको इकट्ठा करके बनाना लिक्विड फर्टिलाइजर बनाया करें और हर 15 से 20 दिनों पर अपने सभी फ्लावरिंग और परमानेंट पौधों में एक एक मग डाल दिया करें। ये घर पर बिल्कुल फ्री में बनने वाले सबसे बेहतरीन जैविक लिक्विड खाद है जो पौधों की ग्रोथ बढ़ाने के साथ साथ फूलों की संख्या में भी सुधार करता है। आजकल धूप इतनी ज्यादा हो रही है कि पौधों को पानी देने के बाद भी शाम तक ये मुरझाए से दिखते हैं। ऐसे में पौधों को केवल सुबह नहीं बल्कि सुबह और शाम दोनों समय पानी देना जरूरी है। इससे मिट्टी में नमी बनी रहती है और पौधे दिन भर की गर्मी के बावजूद तरोताजा, हरे भरे और स्वस्थ बने रहते हैं।